जब तक उन्होंने लड़की के हाथ निशान चमकता नहीं देखा। तीनों अमीरों भाइयों को पता चला कि सामने वाली चालाक लड़की नकली है। भैया देखो, उसका निशान चमक रहा है। वही हमारी छोटी बहन है बड़े साहब। छोटे साहब, लड़की तो एक मामूली मजदूर है और कुछ नहीं। ये कोई खास इंसान नहीं है। 3 साल की उम्र में माता पिता मारे गए। भाइयों को बचाने के लिए पीछा किया तुम। मुझे पता चला कि पिछले जन्म में मैं उनकी बहन। हाँ भैया, तो आप लोग सच में मेरे भाई हैं। हाँ छोटे, तुम्हें मेरी ससा बैठी है। याद आई, आप मेरी छोटी बहन मिल गई है। इन्हें अब सबक सिखाना है। माफ करना मलिक, तुम मुझसे गलती हो गया। प्रीति बेटी बचाओ। उसे दिल से अपनाया है, बदले में धोखा मिला। तुम हमें दूर कर सकते हो, पर सच्चाई यह है कि तुम हम लोगों को धोखा नहीं दे सकते। मेरे बहन के आगे महाकाल नहीं, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगी। पार्ट दूसरा देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।